faster, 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 until the thrill of speed overcomes the fear of death. So this was written by Hunter Stockton Thompson. And, professionally, he was a journalist, and just because he was a journalist, he got into so many things. Like he wanted to write and all. He wanted to see people. Whatever he used to write as a journalist, he wanted to feel it first, experience it, and then write about it. So this was my first idol, and then later on, as I was growing, जो मेरे चाचा थे, when I was in I think kindergarten, I was in Calcutta in kindergarten. So मेरे चाचा थे, and he got this bike, Yamaha RX 135, and it had this sound of like badass sound to me. It used to sound so good to me, and I just saw him riding that bike coming to my place, and I just got out, and I started asking him, "Ki, please, I want to go for a ride on this bike and all." So he said, "Ki, you grow up first, then you'll get this bike and all. Don't worry about it." And then he went inside my house, and he met my father and all. But he left the key on the bike. So I was a kid, and I was very कुछ कीड़ा था अंदर कि करना है. So I just switched on the bike and I kick-started it. But kick-start करते हुए वो पूरी bike गिर गई, ठीक है? And I couldn't lift it because it was very small. So bike गिरी जोर से. एकदम से my चाचा came out, and he just saw the bike and did not see me, and he just came to me. He comes up to me and he slapped me. एक थप्पड़ पड़ा मस्त वाले जो बोलते हैं ना मर्द का. और मेरे पूरा थोपड़ा था, and I started crying and I went to my room. I was crying like a girl, weeping all night. But still I was thinking about the bike and all. So I came in class, I think third or fourth. Then I saw Enfield. I saw the stand. I used to see people riding that bullet, and I used to like the sound a lot. कि जो bullet का there was a royal sound in it, which used to go like tuk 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 tuk, man. You can just feel it with your heartbeat, right? Then के beginning से I started riding Enfield, and then आराम से I started learning about it. First पहले तो I was just passionate as a rider कि I was a teenage only. मतलब I had a passion of bikes. मतलब मैं देख के, and it was kind of a little show off kind of thing. But as I grew up, I started understanding my bike. Like you have to literally respect it. And then पहले तो I used to just go and give it to the mechanic और बोलता था कि बाद में आऊँगा and all. So but gradually I started respecting it, and then I started sitting with my mechanic, right? कि मेरे को बहुत इंटरेस्ट आने लगा फिर. और बाल सेट ही है. हेलो. तो एक्चुअली मैं रहने वाला बिहार से ही हूँ. मेरे मम्मी पापा काफ़ी पहले आ गए थे नोएडा में. स्कूल तो मैं गया ही नहीं. खैर तो नोएडा में सेक्टर 27 में बुलेट का मैकेनिक था. उसका नाम था शिवजी. उसे शिवा बोलते लोग, लेकिन असली नाम शिवजी था उसका, जो हमारे उस्ताद जी का जो. तो उनके पास में काम सीखता था. तो हम रहते थे सेक्टर 11 में जो, और मैं वहाँ जाता था डेली. मेरे पापा वहाँ पे साइकिल पे मुझे छोड़ के आते थे डेली, और शाम को फिर लेके आते थे. तो इतनी मेरी मतलब वो थी ना, मतलब बुलेट की हॉबी, मतलब बुलेट का काम करने के लिए, मतलब बहुत शौक था भाई बुलेट का काम करना मुझे जो. फिर वहीं मेरा आट्टा मार्केट के पास में मेरे उस्ताद जी की दुकान थी. मैं उनके पास गया, फिर उन्होंने मुझे बैठाया, फिर उन्होंने नाश्ता वास्ता कराया. फिर उसके बाद फिर जो है मुझे 7 बजे अपने घर ले गए. फिर जो वो कहते तू घर ही रहेगा, और मेरे साथ जो रोज़ जाएगा, रोज़ आएगा वहाँ से, और काम सीखेगा. जो मुझे तकरीबन करीब वहाँ पे काम करते हुए मुझे कम से कम 12 साल हो गए. पैसा कुछ मिलते नहीं उस टाइम पे मुझे जो. तो एक दौरान जो ऐसी जो है मेरी मम्मी इंतकाल कर गई, मतलब जो गुजर गई हो. तो मुझे किसी गांव वाले ने बताया कि ऐसा तेरी मम्मी गुजर गई. अब बता भाई. तो मैंने कब गुजरी? कह रहे गुजरे बस हो गए 2-3 दिन हो गए. तो मैंने अब जाके फ़ायदा क्या फिर जो, जब सब काम हो ही गया तो मेरा जाने का कोई फ़ायदा था ही नहीं फिर जो. तो इसलिए मैं अपनी मम्मी को देखने में नहीं जा पा रहा, मतलब जो बुलेट के चक्कर में जो. तो मैं 98 में आ गया था देहरादून. जो हमारे अंकल जी थे बेंगलोर के, उनके लड़का यहीं देहरादून में रहता है अभी. आजकल कसिका के स्कूल में वो टीचर है, वो पढ़ाता वहाँ पे जो. तो देहरादून बुलेट के बहुत शौकीन है वो.
तो देहरादून आए तो एजेंसी में आए, उन्होंने सर्विस वर्विस कराई। तो उन्होंने मेरा देखा एक्सपीरियंस क्या, बहुत बढ़िया लड़का है, तो ऐसे अच्छा काम करता। तो मुझे फिर अपने साथ जो है बेंगलोर ले गए वो। वहाँ मैंने 1 साल काम करा बेंगलोर में जो। उसके बाद फिर कंपनी ट्रेनिंग के लिए भी गया मैं, उन्होंने भेजा मुझे। तो कंपनी ट्रेनिंग के लिए गया तो फिर जो मैंने अंकल जी से बोला, अंकल जी मैंने कहा मेरा जो है ना यहाँ पे मन लग नहीं रहा, मुझे देहरादून वापसी जाऊँगा और मुझे वहाँ जाकर दुकान खोलनी है। तो हम वहाँ से निकले थे, फिर चेन्नई गए बाइक पे ही, बुलेट से ही जो। वो अंकल जी भी इस टाइम हो गए होंगे कम से कम 80-85 साल गए अभी भी, और अभी भी बाइक चलाते हो। तो फिर हम चेन्नई गए, चेन्नई से फिर जो पौंडीचेरी गए घूमते घूमते जो, फिर कन्याकुमारी भी गए, फिर ऊटी भी गए, कोडेकनाल भी गए। फिर बाई रोड हम लोग बाइक से ही आए, बुलेट से ही आए। उसके बाद फिर एजेंसी में एक साथ लड़का काम करता था, चेला था मेरा, पवन नाम था उसका। फिर मुझे मिला वो, मैंने बोला ऐसे से मुझे दुकान की जोड़ दे, या दुकान कहीं दिखवा भाई। अभी उस्ताद जी मुझे बैठाया अपने साथ में जो, और अंकल जी के पास ले आए मुझे जो, भाई ये है दुकान भाई। उस टाइम तो पूरा प्लॉट खाली था, ना से लेकर मारते जी। तो मैं अपना ओजा खरीद के ले आया मैं, और काम शुरू कर दिया अपना जो। फिर जो है फिर आगे मैं निकलता ही चला गया फिर जो। पहले कि भैया बुलेट से तो बहुत ही मतलब हुआ है, बुलेट के चक्कर में मैंने अपनी माँ को भी छोड़ दिया। तो 2012 में गए थे लद्दाख, उसमें हाँ जसपाल राणा भी थे हमारे साथ जो, उनकी फ़ोटो भी आ रखी है ऊपर लगी हुई है, आपने देखा ही होगा, नहीं देखा तो देख लेना। तो एक याक होता वहाँ पर, पहाड़ी याक बोलते जो होता है, जिसके सींग वैसे होते मतलब जो खड़े वाले जो, उसको देखने के चक्कर में मैं गिर भी गया था मतलब जो बाइक से जो। और उस साल गए थे जिस टाइम लेह लद्दाख में वो आई थी, बादल फटा था ना उस टाइम पे जो, उस टाइम गए थे। उस टाइम बहुत रास्ता ख़राब था मतलब। उसके बाद फिर जो है अभी बद्रीनाथ गए थे अभी, जो पहला कपाट खुला था ना, पहले दिन ही पहुंचे थे। पहले बार हम ही गए थे, मतलब 6 बंदे गए थे बुलेट वाले देहरादून से, हमारा ही ग्रुप था, देहरादून का ही ग्रुप था वो। तो हम लोग गए थे, तो पहली बार मतलब हम ही पहुंचे उस दिन बुलेट बाइक वाले जो, बाकी और कोई बाइक नहीं गई थी वहाँ पे, बुलेट ही गई थी ओनली वहाँ पे। बुलेट तो बहुत ही बढ़िया बाइक है, दादल पोता भरतो ऐसी बाइक है बुलेट जो। It just, if you go for a ride, it kind of just relaxes you. It gives you the inner peace, right? There's nothing else in this world which would make you feel peaceful than a bike ride, or to explore any place. If you're facing any problems, or if you're really happy, whatever situation you're in, just like people are addicted to joints and all, so you should get addicted to bikes, right? You can always go for a ride here. Ride पे जाओ, थोड़ा chill out करो. You can go solo, you can go with a group. All you touch and all you see is all your life will ever be. And I just want to end it by saying it is nothing more but a legacy of pride and honor.
Action. So I saw